अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज इस वीडियो में आपको ड्रायर मशीन का स्टील ड्रम मोटर से आदा करने का तरीका बताने जा रहा हूँ ये वीडियो बहुत काम की होने वाली है जैसा कि आप जानते हैं इसको ओपन करना बहुत मुश्किल होता है और बाज़ दोस्त इसको खोलने के तरीका कार से वाकफ नहीं होते जिसकी वजह से वो इसका ज़्यादा नुकसान कर बैठते हैं इसका प्लास्टिक का ड्रम भी तोड़ देते हैं और इसका ये स्टील ड्रम इसको भी नुकसान पहुँचाते हैं इसीलिए ये वीडियो मैंने बनाई है आपके लिए ताकि आप को पता चल जाए कि इसको ओपन करने का बेहतरीन तरीका क्या है इस स्टील वाले ड्रम को मोटर से अलग करने का आसान और बेहतरीन तरीका क्या है और इसके अलावा आपको ये भी मालूम मिलने वाली हैं कि इसकी मोटर में पानी क्यों डलता है क्यों वो ख़राब हो जाती है ये तमाम मालूम इसमें मिलेंगी और जब ये प्लास्टिक का ड्रम टूट जाए तो इसको दोबारा किस तरह रिपेयर किया जाता है तो आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें तो बहुत आसान टिप्स मौजूद हैं इसमें ऐसी जो आप घर में खुद कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो फ़ायदा मंद लगे तो इसे लाइक ज़रूर करते जाना और अपने दोस्तों से शेयर भी करें और अगर आप चाहते हैं कि मुझसे आपकी मुलाकात दोबारा होती रहे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑल नोटिफिकेशन पर भी क्लिक कर लें ताकि मैं जब भी नई वीडियो बनाऊं तो आप उसको देखें और हमारी मुलाकात फिर होती रहे तो चलें वीडियो शुरू करते हैं जैसा कि दोस्तों इस ड्रायर के छानने के ऊपर एक पेच लगा होता है तेरह नंबर का बोल्ट उसको हमने इस टी पाना के जरिए ओपन करना है इसे खोलना है और उसको खोलने के बाद आपको अगला स्टेप भी दिखाता हूँ कि फिर क्या करना है जैसे कि ये मैंने इसे खोल दिया है अब इसके बाद एक स्टील का किल लेना है दोस्तों जैसा कि मेरे पास ये किल है इसके जो आगे ने, नेल है नेल काट देनी है इस तरह प्रॉपर कर लेना है ठीक है और इससे पहले क्या करना है एक बारीक सा पेचकस ले लें या कोई तार ले लें जिससे मैश हो सके ये देखें जहाँ से मैंने बोल्ट ओपन किया था तेरह नंबर का उसमें ये डिप कर देना है और इसकी पमैश करनी है कि कितनी गहराई है और अब ये जो स्टील का किला है ये इसके बराबर करना है पमैश करनी है जो इससे छोटा हो तकरीबन दो सूत्र छोटा होना चाहिए जैसे कि मैं आपको ये पमैश आपको दिखा रहा हूँ ये देखें कितना छोटा है इतना इससे थोड़ा सा ज़्यादा भी छोटा हो जाए तो कोई मसला नहीं लेकिन बराबर नहीं होना चाहिए इसको इसके अंदर डिप कर देना है फेंक देना है ठीक है अब एक बोल्ट लेते हैं पंद्रह नंबर का इसके ऊपर पंद्रह नंबर की चाबी लगती है और ये तीन सूत्र का होता है ये इसके ऊपर टाइट करना है जहाँ से हमने ये तेरह नंबर का बोल्ट ओपन किया है ना उसके ऊपर ये टाइट कर देना है और एक गोटी लेनी है और एक लंबा राड पंद्रह नंबर की गोटी है ये उसके ऊपर लग जाती है तीन सूत्र वाले बोल्ट के ऊपर और अब उसको हमने टाइट करना है इस राड के ज़रिए और दोस्तों इसमें अगर आप एक हाथ से इसको पकड़ कर स्टील के ड्रम को और दूसरे हाथ से इसको खोल सकते हैं तो ठीक है नहीं तो किसी और की मदद लेनी पड़ेगी एक आदमी स्टील के ड्रम को पकड़ कर रखे और दूसरा इसको राड को टाइट करे बोल्ट को जैसे बोल्ट को टाइट करेंगे ये ड्रम ऊपर आ जाएगा ये स्टील का ड्रम जैसे कि ये मैंने ओपन कर लिया है इसी तरह ये ऊपर आ जाएगा मोटर से अलहदा हो जाएगा कोई पेश नहीं हमने ओपन किया कुछ भी नहीं किया सिर्फ ये खोला ये खोला और उसको हमने निकाल लिया बाज़ ऐसे होते हैं जिनमें जंग लगा होता है बहुत ज़्यादा उस जंग की वजह से ऊपर नहीं आ रहे होते उनके लिए ये होता है कि पहले उसमें हमने ये ऊपर वाला जो बोल्ट लगा होता है जो निकाल के अंदर हमने पानी फेंक देना है ठीक है पानी से भर देना है इतना इतना पानी ताकि पानी उसके अंदर जाएगा तो जो जंग होता है वो ख़त्म हो जाएगा जहाँ मिट्टी का तेल या जा जंग उतारने वाला कोई केमिकल वो भी आप लगा सकते हैं इसमें डाल सकते हैं इसको फिर पड़े रहने देना जैसे वो जंग उसका नरम होगा तो आप इस तरह ये बोल्ट जो होता है ये आप ऊपर से टैट करेंगे जिस तरीके से मैंने किया है तो आसानी से बाहर आ जाएगा अब इसकी मोटर जो है वो भी ओपन करते हैं अब देखें ये मशीन उल्टा दी है और इसमें ये नट मैंने ये ये भी खोल लिए हुए हैं ओपन कर लिए हुए हैं जैसे ही ये कनेक्शन ओपन करने हैं और इसे बाहर निकाल लेना है ये देखें कितना आसानी से ये बाहर आ गई क्योंकि नरम था अगर थोड़ा सा टाइट भी होता जंग भी लगा होता तो आपको बताया पानी डाल देते हैं टापे में जहाँ से ऊपर तेज खोला था ना वहाँ पानी डाल देना या कोई जंग वाला केमिकल या फिर मिट्टी का तेल तो उससे जंग नरम हो जाता है फिर आप आसानी से खोल सकते हैं अब दोस्तों आपको दिखाता हूँ इसका जो ड्रम टूटा हुआ था इसको किस तरह रिपेयर किया जाता है और किस तरह हम अपनी बचत कर सकते हैं ये ड्रायर मशीन है और ये इसका स्टील का ड्रम है ये टूट गया हुआ है ये कैसे टूटा है ये जब इस मोटर को इससे अलग करते हैं ड्रम से असल तरीका कार से हटकर तो इसी तरह नुकसान होता है कि एक तो ये टूट जाता है ये प्लास्टिक का कुप्पा लगा होता है इसको स्टील के ड्रम को जिसे छलना भी कहते हैं और ये देखें इस टापे को भी जो प्लास्टिक का जो ड्रम है इस प्लास्टिक के ड्रम को भी नुकसान हो जाता होता है जैसे कि आप देख रहे हैं इसकी जो कॉलर बनी होती है ये टूट गई हुई है इसके टूटने की वजह से पानी जो है मोटर की तरफ जाता है और मोटर ख़राब हो जाती है इसमें भी यही मसला था इसमें भी यही मसला था ये भी किसी मकैनक ने या किसी ने जिसको पता नहीं था गलत तरीके से इसे खोला और फिर इसको तोड़ा और मोटर में पानी चला गया जिसकी वजह से उसी तरह उसने फिट कर दिया था अब मैंने मोटर तो रिपेयर कर ली है अब आपको बताने का मकसद ये है कि अगर आप मेरे चैनल को विज़िट करें तो बहुत सी ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी जिससे आप बहुत बड़े नुकसान से बच सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ भी जरबें लगी हैं अब इसको रिपेयर करना है अब और किस तरह रिपेयर करना है ये आपको मैं दिखाता हूँ बजाय कि हम और ज़्यादा नुकसान करें हम इसी को कंट्रोल कर लेते हैं हमारा सिर्फ ये कॉलर इसकी टूटी है इसके लिए हमने एक पाइप लेना है ये देखें दो इंच का पाइप है पीवीसी का ये पीवीसी का पाइप लेना है और इसे एक पीस काट लेना है एक ये पीवीसी का पीस लेना है इसको दो इंच का पाइप है ये इसको इस तरह काट लेना है और इसको ये देखें इसके बाहर नहीं इसके अंदर लगाना है ये देखें एक तरफ से इसे बंद कर लेना है और ये टूटा हुआ जो है इसके अंदर रख देना है ये देखें ठीक है ये प्रॉपर आप देख रहे हैं ये इस तरह इसको फिट करना है इसके अंदर बाहर नहीं और बाहर जो इसकी दूसरी जगह है जो बची हुई है इस पर आपने समाध लगा देनी है इधर इधर सारे साइडों पे समाध लगा देनी है ताकि पानी इधर से ना जाए ये दोस्तों पाँच छः सौ रुपये का या इससे भी ज़्यादा हो सकता है ये आपको ये ड्रम मिलता है सिर्फ इस नुस्ख़् के लिए इस नुस्ख़् की वजह से बदलना पड़ता है जो मैंने आप पैप लगा दिया है और इधर समाध लगा देता हूँ अभी तो ये हमारा इतनी बचत हो गई है और ये वाला जो है इसको तो हमने चेंज करना ही है ये इतना ज़्यादा महंगा नहीं होता ये तीन पेच हैं ये तीनों पेच ओपन करने हैं ये तीनों नाटक खोलने हैं ओपन करके दोबारा इसी तरह हमने ये लगा देना है अब दोस्तों ये बताता हूँ कि ये मोटर में पानी क्यों जाता है एक तो इस टापे के टूटने की वजह से ये जो ड्रम होता है प्लास्टिक का जब ये टूट जाता है तो वहाँ से पानी जाता है नीचे मोटर की तरफ और मोटर के ऊपर ये एक सेफ्टी लगी होती है ये जो ढक्कन लगा हुआ है ये वाला इसको लगा होना चाहिए लास्ट और टूटा नहीं होना चाहिए कहीं से अगर ये टूटा हुआ होगा जैसे ऊपर से पानी आएगा डायरेक्ट मोटर में जाएगा और अगर इसका ये पंखा ऊपर लगा हुआ होगा तो ये पानी को मोटर के अंदर नहीं जाने देगा और ये पंखा दो काम करता है एक इसका काम ये है कि मोटर को हीट होने से बचाता है और दूसरा ये है कि जब ऊपर से कोई मसला हो यानी ऊपर से ड्रम लीक हो उसका पानी इस पंखे के ऊपर गिरता है और पंखा जब घूम रहा होता है तो उसे साइडों पे गिरा देता है मोटर के अंदर नहीं जाने देता ये दोस्तों इस मेरी वीडियो का मकसद था कि आपको इसके बारे में प्रॉपर बताऊं समझाऊं ताकि आइंदा आप जब भी किसी ड्रायर मशीन को ओपन करें तो आपको कभी कोई मुश्किल का सामना ना हो और आपको पता हो कि ये इसने किस तरह काम करना है और किस तरह इससे काम लेना है उम्मीद है दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी इस तरह की और मज़ीद वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें फिर मिलेंगे नई वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़